बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हमारे पास डबल स्पीकर वाले बूफर्स मौजूद हैं। इनका प्रॉब्लम ये है कि ये चलते तो हैं लेकिन आउटपुट आवाज़ नहीं देते। तो चलिए इन्हें ओपन करते हैं और देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है और किस तरह से हम इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों, इसके बैक साइड से पेजेस जो हैं वो खोल के इस लोहे वाले फ्रेम को हम पीछे की जानब धकेल लेंगे। खोलने के बाद दोस्तों, स्पीकर की जो वायर्स हैं वो हम इसमें कनेक्ट कर देंगे ताकि ग्राम चेक करने में और इसके आईसी चेक करने में हमें आसानी हो। तो उसके बाद जनाब हम इसके मेन सर्किट की तरफ आते हैं और देखते हैं कि ये कहाँ से प्रॉब्लम कर रहे हैं, आवाज़ जो है वो आउटपुट क्यों नहीं दे रहे। उसके बाद दोस्तों इसका स्विच लगाया तो सबसे पहले ये जो आईसी हैं TDA 2030 लगे हुए हैं। तो सबसे पहले हम इनके वोल्टेज चेक करते हैं कि क्या इन आईसी पे वोल्टेज आ रहे हैं। अगर तो वोल्टेज नहीं आ रहे तो फिर सबसे पहले हमें वोल्टेज का प्रॉब्लम सॉल्व करना होगा। अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो उसके बाद हमें ग्राम चेक करनी होगी। ग्राम से मुराद इस आईसी की इनपुट पिन पर हम जब कोई लोहे की चीज़ या हाथ लगाते हैं तो एक आवाज़ बनती है, तो उसी को ग्राम कहते हैं। तो दोस्तों, इन बुफर्स का हमने स्विच लगा दिया है और आवाज़ भी थोड़ी सी बढ़ा दी है ताकि ग्राम चेक करने में आसानी हो। तो ग्राम चेक करने से पहले हम ये जो आईसी हैं TDA 2030 1 2 और यहाँ पे 3 लगे होते हैं, ठीक है, 1 2 और ये 3। तो इन तीनों पे हम पहले वोल्टेज चेक कर लेते हैं। यहाँ पे तकरीबन 35 वोल्टेज बिल्कुल ठीक आ रहे हैं। ये बुफर्स वाला आईसी है, ठीक है, जिससे ये बेसर चलता है। उसके बाद अगला आईसी आ गया जी स्पीकर के लिए, पहले स्पीकर के लिए। इस पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं। इस पे भी वोल्टेज ठीक है। नेक्स्ट, इस पे भी वोल्टेज ठीक है। तो अब वोल्टेज तो ठीक है, तो फिर आवाज़ क्यों नहीं आ रही। तो अब इन आईसीयों पे हमें ग्राम चेक करनी होगी। तो दोस्तों, ग्राम हम सबसे पहले इसके बेसर की चेक करते हैं। ये देखिए, बेसर की ग्राम जो है वो बन रही है। इसका मतलब है कि बेसर वाला जो आईसी है वो बिल्कुल ठीक है। अभी नेक्स्ट हम स्पीकर की ग्राम चेक करते हैं। ये देखें, एक साइड पे ग्राम नहीं बन रही, मतलब है कि दरमियान वाला आईसी जो है वो ख़राब है क्योंकि ये ग्राम नहीं बना रहा। अब नेक्स्ट कर लेते हैं। यहाँ पे भी ग्राम नहीं बन रही। तो सिंपली हमें ये दोनों आईसी जो हैं वो चेंज करने पड़ेंगे, 1 और 2। ये जो लेफ़्ट और राइट साइड वाले आईसी हैं TDA 2030 होते हैं। तो मैं इनको निकालता हूँ, इनकी जगह पे नए लगाता हूँ, फिर इनको हम दोबारा चला के देखते हैं। तो दोस्तों, सिंपली इन दोनों आईसीयों को अनशोल्ड करने के बाद इनकी जगह ये 2 नए आईसी लगा देते हैं। नए आईसी लगाने के बाद इन्हें प्रॉपरली शोल्ड कर देते हैं और लाइनों का भी ख्याल रखना है कि कोई लाइन आपस में या कोई पिन आपस में जुड़े ना। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि इस आईसी की फर्स्ट पिन पे हाथ लगाने से ग्राम जो है वो बन रही है, एक गूंज की आवाज़ बनती है। तो अभी ये दोनों आईसी का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। तो अभी हम मोबाइल से या किसी भी चीज़ की मदद से इस पर म्यूज़िक या कोई भी चीज़ चलाकर चेक करते हैं कि क्या आउटपुट आवाज़ हमें मिली या नहीं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों, आवाज़ ओके हो चुकी है। कॉपीराइट इशू की वजह से हम गाना पूरा नहीं चला सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।